कहा जाता है डेड सी में 26 बेनिफिशियरी मिनरल्स हैं। हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको लेके जाने वाली हूँ इजराइल की दो फेमस टूरिस्ट डेस्टिनेशन पर, जिसमें आता है द डेड सी एंड एको। तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेके एंड तक जरूर देखिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो डोंट फॉरगेट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। चलिए धीरे धीरे करते हुए लेट्स गेट स्टार्टेड। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको लेकर चलती हूँ मोस्ट फेमस प्लेस अराउंड द वर्ल्ड इज़ द डेड सी, जिसको सॉल्ट सी भी कहा जाता है। डेड सी इजराइल एंड जॉर्डन के बीच में लोकेटेड है। जॉर्डन से ये वेस्ट साइड से कनेक्ट करता है और इजराइल से ये ईस्ट साइड से कनेक्ट करता है। तेल अवीव से इसका डिस्टेंस 171 किलोमीटर है। यहाँ पहुँचने में हमें लगभग 2 आवर्स का टाइम लग जाएगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड पूरा डेड सी दिखाई दे रहा है, जो कि अभी हम पहुंचने वाले हैं। और जो रेड माउंटेन्स आप देख रहे हैं वो सारा एरिया जॉर्डन के अंडर आता है। एक फैक्ट मैं आपको बताना चाहती हूँ डेड सी के बारे में। डेड सी एक सी न होकर एक बहुत बड़ी लेक है। ये लेक 65 किलोमीटर लॉन्ग एंड 18 किलोमीटर वाइड है, जिसका लेवल 400 मीटर बिलो है सी सरफेस से, जो कि वर्ल्ड का सबसे लोवेस्ट प्लेस में आता है। डेड सी को काफ़ी नाम से जाना जाता है, जैसे कि सी ऑफ डेथ, सी ऑफ सॉल्ट, सी ऑफ द अल्बा, द प्रीमोर्डियल सी, और भी काफ़ी नामों से जाना जाता है। क्या आपको पता है डेड सी को डेड सी क्यों कहा जाता है? नहीं? चलिए मैं आपको बताती हूँ। डेड सी को डेड सी इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे ना पेड़ है और ना ही मछलियाँ। इस पानी के अंदर पानी में रहने वाली कोई भी जीव जंतु पाए नहीं जाते। वो इसलिए क्योंकि इस पानी में कोई भी जीव जंतु सर्वाइव ही नहीं कर सकता। यहाँ का पानी 10 टाइम सॉल्टियर है नॉर्मल ओशन वाटर से, इसलिए इस पानी में सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। डेड सी के अंदर मैग्नीशियम क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड और पोटेशियम क्लोराइड जैसे कई जहरीले तत्व भारी मात्रा में हैं। डेड सी पॉपुलर इसलिए है क्योंकि ये टूरिस्ट डेस्टिनेशन के साथ साथ काफ़ी मेडिसिन वैल्यू की वजह से भी फेमस है। कहा जाता है डेड सी में 26 बेनिफिशियरी मिनरल्स हैं। यहाँ सी के किनारे पाए जाने वाली मड को लोग स्किन पर लगाते हैं। कहा जाता है इसे लगाने से स्किन की कई प्रॉब्लम से रिलीफ मिलता है। इस लेक से जुड़ा सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि यहाँ इस लेक में वाटर डेंसिटी इतनी ज़्यादा है कि कोई भी इंसान इसमें डूब नहीं सकता। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको लेकर चलती हूँ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट पर, जिसका नेम है अक्को। अक्को को हिब्रू लैंग्वेज में एक्रे बोलते हैं। ये सिटी वर्ल्ड की वन ऑफ द ओल्डेस्ट पोर्ट में जानी जाती है। अक्को इज अ सिटी इन द कोस्टल प्लेन रीजन ऑफ द नॉर्थर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ इजराइल। अक्को इज ऑल्सो रिच विथ हिस्ट्री। ये कई बार विजय और विनाश का टॉपिक रहा। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको यहाँ की एक फेमस स्ट्रीट फूड से इंट्रोड्यूस करवाती हूँ, जिसका नेम है फलाफल, जो कि खाया जाता है थ्रू आउट द मिडल ईस्ट। इसको चिक पीस के पेस्ट की हेल्प से बॉल की शेप देके फ्राई किया जाता है। उसके बाद एक ब्रेड के अंदर उन बॉल्स के साथ डिफरेंट टाइप्स के सैलेड्स एंड मल्टीपल सॉसेस डालकर तैयार किया जाता है। सबसे अच्छी बात है ये एक वेजिटेरियन डिश है, और टेस्ट एंड टेक्सचर की बात करें तो ये बहुत ही क्रीमी एंड टेस्टी है। मेरी साइड से इस स्ट्रीट फूड को थम्स अप है। हिस्ट्री की बात करें तो इस शहर पर क्रूसेडर्स ने अपना राज किया था। उसके बाद ऑटोमन एम्पायर ने।
क्रूसेडर के दौरान ये एक इम्पॉर्टेंट सिटी था और कई लड़ाइयों का साइट भी रहा है। 1291 में कब्जा करने से पहले ये लेवेंट में क्रूसेडर के कब्जा करने वाला एक आखिरी शहर था। ये बेसिकली इजराइल की मिक्स सिटीज में से एक है जहाँ जूइश एंड अरब मुस्लिम की पॉपुलेशन है, बट यहाँ पर ज़्यादातर लोग अरेबिक बोलते हैं। अक्को का 32% पॉपुलेशन अरब है। इसकी पॉपुलेशन 48,930 है जो कि मुस्लिमों, ईसाइयों, द्रूज एंड बहाई से बनी थी। बेसिकली एक्रे एक होली सिटी है बहाई रिलीजन की, जो कि हर साल यहाँ तीर्थ यात्रा करने आते हैं। ये शहर अपने फेमस स्पोर्ट की वजह से भी जाना जाता है। यहाँ पर वाटर स्पोर्ट्स एक्टिविटी भी होती है और यहाँ का सनसेट का व्यू बहुत ही सुंदर लगता है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप ट्रैवल से रिलेटेड और वीडियोस जानना चाहते हैं तो डोंट फॉरगेट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। टिल देन, बाय बाय।